फाइनली दोस्तों इंतजार की घड़ियां खत्म हुई। तो जैसा कि आप लोगों के काफी सारे कमेंट आ रहे थे कि हमें सभी कबूतर बाहर छोड़ने चाहिए, तो उन्हें देखते हुए हमने ये फैसला किया है कि हम अपने सभी कबूतर बाहर रखेंगे। जी हाँ, हम अपने सभी कबूतर बाहर रखने वाले हैं और इनका न्यू लॉफ्ट हम यहाँ बनाएंगे। तो देरी ना करते हुए मैं लग गया यहाँ से सारा सामान उठाने और थोड़ी सफाई करके जब मैं रेत उठाने गया तो मुझे यहाँ चूहे के बच्चे मिले, जिन्हें मैंने वापस उनके घोंसले में रखकर नीचे से रेत उठाने चल दिया। रेत लाकर मैं लग गया रेत और सीमेंट को मिक्स करने। सीमेंट रेडी करने के बाद हमने अपने लॉफ्ट की ईंटें लगानी शुरू कर दी। कुछ इतना बड़ा होने वाला है हमारा न्यू पिजन लॉफ्ट। काफी देर लगातार काम करने के बाद कुछ इतना काम कंप्लीट हो गया। अंधेरा होने के बाद मैंने ये काम यहीं पर समाप्त कर दिया और अगले दिन वापस छत पर जाकर मैंने फिर से अपना काम शुरू किया। सीमेंट रेडी करके वापस से लग गया दीवार खड़ी करने। मैं इधर लगा था काम